इसीलिए मुझे एरोप्लेन में सफर करने से डर लगता है, क्योंकि हाल ही में एक डेल्टा एयरलाइंस की फ्लाइट में एक लेडी पैसेंजर को इतने तगड़े लूज मोशन हुए कि वो टॉयलेट तक भी नहीं जा सकी और प्लेन की कारपेट पर ही सारा जलवा बिखेर दिया, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो। एयर होस्टेसेस ने टॉवल और पेपर से वनीला को ढकने की कोशिश की है। मतलब समझ रहे हो कौन से लेवल का डायरिया होगा जिसने आंटी को टॉयलेट तक भी नहीं जाने दिया। और तो और बाकी पैसेंजर्स को पूरे 2 घंटे वनीला की खुशबू को एंजॉय करना पड़ा। और पायलट ने स्थिति की गंभीरता को देखते हुए यू टर्न लेकर वापस अटलांटा में लैंडिंग कर दी।